ये है आसमान में उड़ती हुई मौत, जो अपने शिकार की गर्दन तक उड़ा देती है। दरअसल ये है पेरेग्रिन फैल्कन, दुनिया का सबसे तेज़ रफ्तार में उड़ने वाला परिंदा, जो शिकार करने के लिए स्टूप टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसमें ये पहले आसमान की ऊंचाइयों पर जाता है और फिर अपने शिकार की तरफ पूरी रफ्तार से डाइव लगाता हुआ आता है और शिकार बिना कुछ जाने ही शहीद हो जाता है। और डाइविंग के दौरान इसकी स्पीड होती है 390 किलोमीटर पर आवर। और ये तकनीक इतनी खतरनाक होती है कि शिकार को सिर्फ ये पता होता है कि उस पर हमला हो रहा है, लेकिन किस दिशा से हो रहा है ये उन्हें कभी पता ही नहीं चल पाता।